Hello kids, like and subscribe for more videos. ये देखो बच्चों, ये है मैकॉ। हिंदी में इसे मकाओ कहते हैं। मकाओ बहुत रंग बिरंगा तोता है। ये लंबे समय तक जीवित रहता है। ये देखो बच्चों, ये है पिकॉक। हिंदी में इसे मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। ये बारिश में सुंदर नृत्य करता है। ये देखो बच्चों, ये है वुडकॉक्स। हिंदी में इसे लकड़चुक कहते हैं। लकड़चुक जंगल और खेतों में पाया जाता है। ये मिट्टी से कीड़े निकालकर खाता है। ये देखो बच्चों, ये है वैगटेल। हिंदी में इसे खंजन पक्षी कहते हैं। वैगटेल अपनी पूंछ हिलाते हुए चलता है। ये पानी के पास ज्यादा देखा जाता है। ये देखो बच्चों, ये है टर्की। हिंदी में इसे टर्की कहते हैं। टर्की बड़ा और मोटा पक्षी है। ये ज्यादातर फार्म में पाला जाता है। ये देखो बच्चों, ये है ट्यूराको। हिंदी में इसे टुराको कहते हैं। टुराको हरे और नीले रंग का सुंदर पक्षी है। ये ज्यादातर अफ्रीका में पाया जाता है। मजा आ रहा है ना बच्चों? तो चलो जल्दी जल्दी लाइक कर दो। ये देखो बच्चों, ये है फेजेंट। हिंदी में इसे तीतर कहते हैं। तीतर बहुत रंग बिरंगा पक्षी है। ये जंगलों और पहाड़ों में पाया जाता है। ये देखो बच्चों, ये है पिजन। हिंदी में इसे कबूतर कहते हैं। कबूतर शांति का प्रतीक माना जाता है। ये आसमान में ऊंचाई तक उड़ सकता है। ये देखो बच्चों, ये है सीगुल। हिंदी में इसे समुद्री पक्षी कहते हैं। सीगल समुद्र के किनारे उड़ता है। ये मछलियां खाता है। ये देखो बच्चों, ये है पीफॉल। हिंदी में इसे मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। ये बारिश में पंख फैलाकर नाचता है। ये देखो बच्चों, ये है पैरट। हिंदी में इसे तोता कहते हैं। तोता हरे रंग का होता है। ये इंसानों की बोली की नकल करता है। ये देखो बच्चों, ये है स्पैरो। हिंदी में इसे गौरैया कहते हैं। गौरैया छोटे छोटे घोंसलों में रहती है। ये बहुत प्यारी और चंचल चिड़िया है। ये देखो बच्चों, ये है स्टारलिंग। हिंदी में इसे मैना जैसी कहते हैं। स्टारलिंग झुंड में उड़ना पसंद करती है। ये इंसानों की आवाज भी नकल कर सकती है। ये देखो बच्चों, ये है स्विफ्ट। हिंदी में इसे अबाबील कहते हैं। स्विफ्ट बहुत तेज उड़ने वाला पक्षी है। ये आसमान में लंबे समय तक उड़ सकता है। ये देखो बच्चों, ये है कुकू। हिंदी में इसे कोयल कहते हैं। कोयल अपनी मधुर आवाज के लिए मशहूर है। ये आम के पेड़ों पर ज्यादा दिखाई देती है। देखो बच्चों, ये है हॉर्नबिल। हिंदी में इसे धनेश कहते हैं। धनेश की बड़ी और मजबूत चोंच होती है। ये फल और छोटे जीव खाता है। ये देखो बच्चों, ये है स्वैलो। हिंदी में इसे निगल कहते हैं। निगल एक छोटी चिड़िया है जो बहुत ऊंचाई तक उड़ सकती है। ये अक्सर आसमान में कीड़े पकड़ते हुए दिखाई देती है। तो प्यारे बच्चों, आज हमने इतना सीखा। अब अगली वीडियो में और मजेदार बातें करेंगे। अगर मजा आया हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे दोस्त बनो।